ध्यान दीजिएगा, इस चैनल पर जानकारी का उद्देश्य मात्र ज्ञानवर्धक के लिए है। किसी प्रकार की चिकित्सा सलाह नहीं है। कोई भी दवा लेने से पहले या कोई प्रोडक्ट लेने से पहले आप अपने चिकित्सा से परामर्श जरूर ले लें। मोस्ट वेलकम आवर व्यूअर्स। तो आज का हमारा प्रोडक्ट खांसी की सिरप। आइए जानते हैं और देखते हैं इसके बारे में। तो हमने कुछ ब्रांड लिया हुआ है, जैसे कि आप पहला देख सकते हैं एल्केम ब्रांड का एल्कॉफ है, दूसरा ग्लेनमार्क ब्रांड का एस्कोरिल प्लस है, और तीसरा हमारा मेनकाइंड का है अस्थाकाइंड, एंड चौथा ग्लेनमार्क का अगेन एस्कोरिल एलएस। ये सब सिर्फ प्रोडक्टिव कफ के लिए है, माने कि बलगम वाली खांसी के लिए ये सब सस्पेंशन आप ले सकते हैं। तो आइए देखते हैं और जानते हैं इसके बारे में। तो हमने लिया अपना पहला प्रोडक्ट अस्थाकाइंड सस्पेंशन। आप इसका फार्मूला देख सकते हैं, टर्ब्यूटालिन सल्फेट, ब्रोमहेक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआइफेनासेइन है, एक्सपेक्टोरेंट है। तो आप इसका फार्मूला देख सकते हैं, आपको इस फार्मूले में आपको मिल जाएगा। इसका रेंज आप जैसा देख पा रहे हैं 93 का पड़ जाएगा आपको। ये अपना दूसरा जो प्रोडक्ट है एस्कोरिल प्लस है, जैसे कि आप इसका देख पा रहे हैं। लगभग ये और अस्थाकाइंड जो थे दोनों के फार्मूला सेम है। इसका प्राइस आपको मिल जाएगा 124 में, और आपने अस्थाकाइंड का देखा था 93 था। अपना थर्ड वाला प्रोडक्ट आ गया एल्कॉफ, जो कि एल्केम ब्रांड है। इसका रेंज आप देख पा रहे हैं 58 रुपीज़ है, जो कि 60 ml में लिया हुआ है हमने। इसका फार्मूला अस्थाकाइंड और एस्कोरिल प्लस से मिलता जुलता ही है। एंड फोर्थ वन आप देख पा रहे हैं अगेन ग्लेनमार्क ब्रांड का आ गया, इसका नाम है एस्कोरिल एलियस। इसका फार्मूला आप देखेंगे इसमें आपको डिफरेंट मिलेगा। ये तीनों में से ये फार्मूला अलग है। आप इसका प्राइसिंग देखें 108 का मिल जाएगा। तो ये जितने सस्पेंशन मैंने दिखाया हुआ है ये सब आपको ईज़िली मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगा। आप इजीली इसको ले सकते हैं। अगर आपका कोई फार्मासिस्ट फ्रेंड है तो आप इसको डिस्काउंट में भी मिल जाएगा। और हाँ, ये सस्पेंशन लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर कंसल्ट कर लें, एक बार उनकी सलाह ज़रूर ले लें। ये थे कुछ सिरप जो मैंने आपको रिव्यू दिए हुए हैं। इसके रिस्पॉन्स इसके अच्छे होते हैं। अगर आपके किसी दोस्त यार को बलगम वाली खांसी से प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसको ये सब सस्पेंशन रिकमेंड कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।